बहुत टाइम एमती लोक मान भर भय था कि आम कायरोप्राक्टिक कले आमर काले फ्राक्चर हो स्पाइनाल कॉर्ड इंजुरी हो सेमती किसी न था आ लोक मैंने कहते कि माने मुझे वीडियो देखती आपन एत जोर क्राक कले बहुत जोर क्राक साउंड है एत जोर माने मत से कराबनी तो मोर से पेन अधिका माने जोर क्राक हम तो एक्चुअली डिपेंड करे पर्सन टू पर्सन डिपेंड करे पेशेंट टू पेशेंट डिपेंड करे कहा बॉडी केते टाइटनेस अच्छी कहार केते जोरे मु मैनिपुलेशन करवा दरकार कहा को केते प्रेशर दबार अच्छी सेटा को माने एनालिसिस करा हुए असेसमेंट करा हुए तापर जाके आम ट्रिटमेंट करूँ एमती ना कि जड़े आसला सांगे सांगे शुआई आडजस्टमेंट करा सेमती तो जमी डेफिनेटली इंजुरी हम तो से आम प्रॉपरली प्रिकॉशन नहीं कि डायग्नोसिस करके कौन इंजुरी अच्छी कौन नहीं तो से आम कौन करना पेशेंट प्रॉपर हिस्ट्री पास्ट हिस्ट्री प्रेजेंट हिस्ट्री कौन कौन सब होती कौन प्रॉब्लम बात तार सब डिटेल्स नेला पर ही आम जाएंगे तार ट्रीटमेंट करूँ एमती ना कि कायरोप्राक्टिकल आपको अधिका पेन बढ़ी सेमती किसी भी ना कायरोप्राक्टिक हूँ बहुत कमन जिनस जोटा कि आउट ऑफ इंडिया कि आउट ऑफ ओडिशा रे बहुत कमन जिनस हो गलानी समस्ते सेटा को एक्सेप्ट कले बिकज विदाउट मेडिसिन विदाउट सर्जरी जेहेतु ट्रीटमेंट करके ठीक हो पारे तो आपण मैंने भी यहाँ हूँ अवेल करेंगे जोटा कि ओडिशा रे खोली गलानी जोटा कि 4 years है आमर ओडिशा रे भुवनेश्वर पहाड़ रे जोटा करा डिवाइन फिजियोथेरापी एंड कायरोप्रैक्टिक आपण मैंने आसतु पेन फ्री निश्चित जातु। थैंक यू।